हेलो दोस्तों, माय यूट्यूब चैनल स्टोरी क्वीन पॉइंट इजी में आप सभी का स्वागत है। आज हम सीखेंगे रोज बोले जाने वाले सेंटेंस। कुछ भी हो सकता है। कुछ भी हो सकता है। यू नेवर नो। यू नेवर नो। मेरी बात मानो। मेरी बात मानो। बिलीव मी। बिलीव मी। मुझ पर भरोसा करो। मुझ पर भरोसा करो। ट्रस्ट मी। ट्रस्ट मी। कसम से। कसम से। आई स्वेयर। आई स्वेयर। कोई बात नहीं। कोई बात नहीं। नेवर माइंड। नेवर माइंड। फिर से बोलो। फिर से बोलो। say that again। say that again। क्या चल रहा है। क्या चल रहा है। What's going on। What's going on। किस लिए। किस लिए। What for। What for। सावधान रहो। सावधान रहो। बी केयरफुल। बी केयरफुल। इसे खोलो। इसे खोलो। ओपन इट। ओपन इट। रोज बोले जाने वाले कुछ भी हो सकता है। यू नेवर नो। मेरी बात मानो। बिलीव मी। मुझ पर भरोसा करो। ट्रस्ट मी। कसम से। आई स्वेयर। कोई बात नहीं। नेवर माइंड। नेवर माइंड। फिर से बोलो। से दैट अगेन। क्या चल रहा है। व्हाट्स गोइंग ऑन। किस लिए। व्हाट फॉर। सावधान रहो। बी केयरफुल। इसे खोलो। ओपन इट। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें।